आप क्या कोई भी इंसान अपनी खुली आंखों से छींक नहीं सकता। आपने ये बात तो नोटिस किया ही होगा कि आप जब भी छींकते हो तो आप अपनी पलकों को झपक लेते हो। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके छींकते समय काफी मात्रा में ऑक्सीजन आपके फेफड़ों में इकट्ठा हो जाता है और 100 माइल की स्पीड से ये बाहर आता है, जिसके चलते हमारे दिमाग में पाए जाने वाला ट्राइजेमिनल नर्व एक्टिवेट हो जाता है। ये नर्व हमारे चेहरे की हरकतों को कंट्रोल करती है। दरअसल छींकने के दौरान अवरोध हटाने की दिमागी संदेश ये नर्व आंखों तक पहुंचा देती है, जिसके चलते हमारी पलकें झपक जाती हैं।